حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين رب الشهداء والصديقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين، رحمة للعالمين وشفيع المذنبين، المخاطب بطه وياسين أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما لا بقية الله في الأرضين وحجته إلى العالمين الإمام المنتظر والحجة الثاني يشر. اللهم عجل له الفرج، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وفرقانه المتين وقرآنه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. سورہ مبارکہ شعراء قرآن کریم کا سورہ نمبر 26، اور اس سورہ کی آخری آیت ہے، آیت کا نمبر ہے 226، اور ایک ایسی آیت ہے کہ میں دو دن سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ عام طور پہ یہ آیت مجالس کے آخر میں تلاوت کی جاتی ہے. آیت کا پیغام بہت اہم ہے، آدم سے لے کے قیامت تک کے تمام انسانوں کے لیے. یا اے ظلم کرنے والے، بہت جلد، عربی میں سین جلدی کے معنوں میں نہیں آتا ہے، بہت جلدی کے معنوں میں، بہت جلد ظلم کرنے والوں کو پتہ چل جائے گا کہ ایام منقلب ينقلبون، کہ کیا انقلاب آ رہا ہے اور کیسے ظالم جان بچانے کے لیے بھاگتا پھرے گا اور اسے جان بچانے کی کوئی جگہ نہیں ملے گی. لیکن جیسا کہ میں نے دو دن عرض کیا، یہ آیت بے شک آدم سے لے کے قیامت تک کے ہر ظالم کے لیے، اس کا بہترین اطلاق کربلا میں موجود ان ظالموں پر، اس میں یزید سے لے کے ابن زیاد سے لے کے عمر سعد سے لے کے شمر سے لے کے خولی سے لے کے کوفے کے وہ لوگ بھی شامل ہیں جنہوں نے امام مظلوم کے اس اونٹ کا گوشت کھایا جسے بڑی مظلومیت کے ساتھ ذبح کیا گیا. دو ہی سواریاں امام کے پاس کربلا میں تھیں، ایک ذوالجناح جس نے بعد شہادت دریائے فرات میں چھلانگ لگائی اور آنکھوں سے غائب ہو گئے، اور دوسرا یہ سواری کا جانور اونٹ، جس کے حوالے سے آپ صبح عاشور کی ایک روایت سنتے ہیں کہ عاشور کی صبح جب دونوں لشکر ترتیب پا گئے، پہلے تو آقا حسین نے علی اکبر سے اذان دلوائی، مسروخ امام مظلوم کے لشکر کا ریگولر مؤذن اس دن اسے بدلا گیا. علی اکبر نے اذان دی، نماز ہوئی، پھر لشکر ترتیب پایا، یہ میمنہ و میسرہ و قلب لشکر و حرولہ و عقب، اور اس کے بعد پھر امام، دونوں لشکروں کے درمیان جو خالی جگہ، وہاں نہ صرف یہ کہ تشریف لاتے ہیں بلکہ ابھی تک ذوالجناح پہ سوار تھے، اب غلام سے کہتے ہیں کہ میری سواری کا اونٹ لے کر آؤ، یہ اونٹ، اس کا تذکرہ ہوا. اور میدان کربلا میں عاشور کا پہلا خطبہ آقا نے اس اونٹ پر جا کر دیا تھا. اب یہ سواری کیوں بدلی گئی؟ علماء نے اس کی دو وجوہات لکھی. پہلی وجہ یہ ہے کہ چونکہ یزید کا لشکر بہت بڑا تھا، دور تک مجمع چلا گیا تھا،
तो घोड़े के मुकाबले में ऊंट पर बैठ के खिताब करना, लश्कर के आखिरी आदमी को पैगाम सुनाना था। आका हुसैन ने जो लश्कर यजीद से आशूर की सुबह को खिताब किया, उसका एक एक जुमला बहुत अहम है। हमारे यहां दो जुमले उसमें से बहुत मशहूर हैं, है हाथ मिन्नत जिल्ला, ये मैं इसी खुतबे की बात कर रहा हूं जिसके लिए सवारी बदली गई, मैं और जिल्लत को कबूल करूं है हाथ नामुमकिन, और फिर वही अल मौत औला मिन अल आर, मर जाना बेहतर है जिल्लत की जिंदगी से, दो जुमले बहुत मशहूर। और तीसरा जुमला मैं अपनी मजालिस में बहुत पढ़ा करता हूं, और वो ये है कि लश्कर यजीद को आका ये भी बता रहे हैं कि तुम आखिर मेरी दुश्मनी पे तैयार हो, आमादा होकर मेरे कत्ल के लिए यहां क्यों आए हो, और मेरे इस खुतबे के बाद भी तुम पर कोई असर नहीं होगा। इसे इत्माम हुज्जत कहते हैं, हमें पहले से मालूम है कि सामने वाला सुनेगा सब कुछ, असर कोई नहीं होगा, फिर भी कम से कम अपनी जानिब से हुज्जत को मुकम्मल करना है और पैगाम देना, क्यों आए हो वो भी सही, लेकिन मासूम इमाम का मासूम कलाम सुनकर भी तुम पे कोई असर नहीं होगा। दोनों चीजों की वजह बता रहे हैं कि लकद मलियत बुतूनकुम मिनल हराम, तुम्हारे पेट माले हराम और हराम गिजा से भरे हुए, जो पेट माले हराम का आदि हो जाए फिर वो इमाम मासूम के कलाम को सुनने को भी तैयार नहीं है और इमाम मासूम की हुकूमत को बर्दाश्त करने को भी तैयार नहीं। क्या अगर इमाम मासूम की हुकूमत आ गई तो जो पेट हराम से भरा हुआ है उसे मालूम है कि जबान के ये सारे चटखारे और ये हराम माल के मजे खत्म होके रह जाएंगे। हमारे यहां कभी कभार मजाक में लोग जुमला कहा करते हैं कि अगर मौलवियों की हुकूमत आ गई तो हर टेलीविजन पर हर थोड़ी देर के बाद कोई अमामा पहना हुआ नजर आएगा, ना वो गाने सुन सकेंगे, ना वो फिल्में देख सकेंगे, ना वो ड्रामे देख सकेंगे। लेकिन बात हो रही है यजीदियों से, तो कहा कि एक तो ये जो खुतबा आशूर के दिन आका ने एक नहीं कई खुतबात दी, ये पहला और सबसे अहम खुतबा था क्योंकि अभी जंग शुरू नहीं हुई। एक तरह से दोनों लश्कर आराम के आलम में खड़े, तो इस खुतबे के हवाले से घोड़े से ऊंट की तब्दील का, एक तो इसलिए कि मजमा बड़ा, चुनाचे जितनी ऊंची जगह पे खतीब जाएगा, आज हुसैन ये चाहते हैं कि लश्कर यजीद का एक आदमी भी कयामत के दिन ये बहाना ना कर सके कि मैं बहुत दूर था आवाज नहीं आ रही, मैं बहुत दूर था मुझे साफ नजर नहीं आ रहा, जैसे अल्लाह के रसूल ने खदीर खुम के मैदान में बालान शुतुर का मेंबर बनाकर हर एक का बहाना खत्म कर दिया कि हमने सुना ही नहीं, पैगंबर ने क्या खुतबा दिया, हम बहुत दूर थे। आका हुसैन एक ये वजह, मगर जो एक दूसरी वजह उलमा बयान करते हैं कि आका ने अपने अमल के जरिए पैगाम और दिया, अरब में घोड़ा जंग की निशानी माना जाता और ऊंट सुलह अमन की निशानी माना जाता। यह अलग बात है कि एक खातून ने इस ऊंट को भी जंग की निशानी बना दिया, औरतों की बात औरतों तक छोड़ दीजिए। खैर खुलासा यह कि हुसैन अपने खुतबे के अलावा अपने अमल के जरिए भी ये बता रहे हैं कि हम जंग नहीं करना चाहते, घोड़ा जंग की निशानी है इसे बदला गया, ऊंट अमन की निशानी है कि रास्ते महफूज हैं, अमन व अमान है, आना जाना मुश्किल नहीं है, ऊंट की एक सिंबल है, एक पैगाम ये भी दिया। लेकिन बादे वाकया करबला इस ऊंट को भी गिरफ्तार करके कूफे लाया गया और 70 घरों में इसका गोश्त ऊंट को जबा करने के बाद जिसे
टेक्निकल लैंग्वेज में कहते हैं ऊंट को नहर करना, तकसीम किया गया। तो वो बड़े जालिम यजीद से लेकर खाली उन घरों तक जो ये कहते रहे मुख्तार से कि हमारा क्या कसूर है, हमारे यहां तो गोश्त आया, हमने गोश्त खा लिया। इन तमाम जालिमों के लिए मेरा जुमला मुब्तदा और खबर में बड़ा फासला हो गया, तो दोबारा दोहरा दूं कि अगर चाहिए उसूल आदम से लेके कयामत तक के लिए, लेकिन सबसे ज्यादा इस उसूल का इतलाक कि सयालमुल लजीन जलम या मुनकला बिन यनकलबून करबला के जालिमों पे हो रहा। और आज भी जब आप मस्जिद कूफा की जियारत को जाते, एक अंदाजे के मुताबिक ह्यूमन हिस्ट्री की सबसे बड़ी गैदरिंग अरबईन के दिन मैदान करबला में होती, और हर साल पिछले साल का रिकॉर्ड ब्रेक होता। जो कल मैं एक जुमला कह रहा था नाम नेहाद खलीफा के उस चैलेंज के हवाले से, 2 करोड़ या 20 मिलियन की गैदरिंग सब होंगे इस वक्त करबला में, आका को सलाम कर रहे होंगे, मगर यह करबला आने से पहले या करबला से वापसी पर फिर हर एक नजफ भी जाएगा और शहर कूफा की भी जियारत करेगा। और जब मौला का यह जुमला है कि मक्का अल्लाह का हरम है, मदीना रसूलुल्लाह का हरम है, कूफा हमारा हरम है, जो अल्लाह का एहतराम करता है वो मक्के का एहतराम करेगा, जो रसूलुल्लाह का एहतराम करता है वो मदीने का एहतराम करेगा, जो हम अहले बैत का एहतराम करता है वो शहर कूफा का एहतराम करेगा। मस्जिद कूफा जियारत की आपने, हालात ऐसे हैं कि आजकल मस्जिद कूफा में भी ज्यादा देर ठहरना मुश्किल होता, लेकिन बिल्कुल मस्जिद कूफा के पीछे जब आप जाते हैं तो आपको जियारत के दरमियान जो भी आपके साथ आपके मुअल्लिम हैं, मुर्शिद हैं, गाइड हैं, वो बताते हैं ना कि क्या जगह, बल्कि अब तो बोर्ड लग गया। 10, 12, 15 साल पहले तो वहां बोर्ड भी नहीं था, अब तो बोर्ड भी लग गया है, दारुल अमारा इब्ने सियाद, मस्जिद कूफा के पीछे और मौला के घर के सामने, यानी एक तरफ मौला का घर, एक तरफ मस्जिद कूफा, दरमियान में गवर्नर हाउस, और शायद दौराने जियारत दो बड़ी दिलचस्प तारीखी कहानियां भी आपको वहां सुनाई जाती हूं। एक वही कि मस्जिद कूफा के मेन गेट का नाम बदला गया और फिर बदला गया, तो आखिर क्यों? उसूल याद रखिए, जब आप मक्के में जाएंगे और खाने खुदा की जियारत करेंगे, चाहे उमरा कर रहे हो, चाहे हज कर रहे हो, चाहे खाली जियारत, तो मुस्तहब यह है कि बाबू सलाम से एंटर हो। अब काबे के, यानी काबे से मतलब काबे के चारों तरफ की जो मस्जिद है, 100 से ज्यादा दरवाजे का सबको छोड़ो, ये बाबू सलाम। जब मदीने की मस्जिद की जियारत करें तो मुस्ताहब यह है कि 74 दरवाजे हैं, लेकिन बाबे जिब्राइल से जाइए, हराम नहीं है किसी और दरवाजे से जाना, मुस्ताहब की बात। और कूफे के भी कितने दरवाजे, 1, 2, 3, 4, 5 बड़े बड़े दरवाजे, 6 बल्कि। मुस्ताहब यह है कि आदमी बाबू सोबान से मस्जिद कूफा में दाखिल हो। और ये इसकी तारीख कि इसका नाम बदल के बाबुल फील रखा मुआविया ने, और फिर सद्दाम के खात्मे के बाद मुआविया से लेके सद्दाम तक ये नाम रहा, अब फिर पुराना नाम आ गया। एक तो ये कहानी वहां पे सुनाई जाती है, कहानी नहीं है, तारीख है। और चूंकि मैं अक्सर मजलिसों में भी ये पढ़ता रहता हूं, तो आपका वक्त जाया नहीं कर रहा, और इस मजमे में इस वक्त तो मुझे कोई ऐसा चेहरा नजर नहीं आ रहा जिसने सद्दाम के बाद से लेके आज की तारीख तक किसी न किसी मौके पे करबला और कूफे की जियारत नहीं की हो। सारे जाहिरीन के नूरानी चेहरे नजर आ रहे हैं, तो ये आपने वहां भी सुन लिया। मगर मस्जिद कूफा के अंदर आपको बिठाकर पहले तो ये बताया जाता ही दरवाजा, वो एक अलग बात, और फिर जब आप मौला अली के घर की जानिब जाते वहां पे बताया जाता ये वीराना,
ये खाली जगह, ये इब्ने ज़ियाद का दारुल अमारा, और बहुत ही इंटरेस्टिंग उसकी स्टोरी है। बाज उलमा वहां बताते हैं, बाज नहीं बताते हैं। दारुल अमारा इब्ने ज़ियाद का वो आलिशान में है। इसमें पहला सर तो मुस्लिम इब्ने अकील का लटकाया गया था। इब्ने ज़ियाद उसी महीने में तो आया था ना जिस महीने मुस्लिम शहीद हुए। पहली शहादत इस दारुल अमारा की छत पे मुस्लिम की हुई, और पहला कटावसर मुस्लिम का लटकाया गया। और फिर एक ही महीने के बाद इसी दारुल अमारा में अहले बैत के सारे कटे हुए सर लाके रखे गए। अब्दुल मलिक इब्ने मरवान इब्ने हकम, ये सारा सिलसिला काबिले लानत। हकम वो के जिसे अल्लाह के रसूल ने, जिसका नाम है तरीदुर रसूल, हकम अल्लाह के रसूल ने मदीने से इसको बाहर निकाल दिया था, रसूल का निकाला हुआ। अब ये अजीब बात है, जिस जिस को रसूल ने निकाला उसको मुसलमानों ने बुला के अपने सर पे बिठा दिया। मरवान को मदीने से निकाला, बाज अफराद को अपनी बीमारी में कलम और दवात के मसले में निकाला। उसका बेटा मरवान, मरवान का बेटा अब्दुल मलिक, कूफे पे उसने कब्जा कर लिया और इसी दारुल अमारा में आया। अब ये बात हो रही है सयालमुल्लज़ीना ज़लमू अय्याम मुनक़लबीन यनक़लिबून की भी। और जब आप दारुल अमारा की जियारत करें, अगर ये लफ्ज़ जियारत सही हो, तो फिर ये वाकया जहन में रखकर इस आयत को फिर सोचिएगा। अब्दुल मलिक इब्ने मरवान इब्ने हकम वो आया। अब एक बहुत अजीब जुमला मैं कह रहा हूं, शायद बहुत सारे साहिबान ईमान को कम अज कम आज के दिन बहुत ज्यादा नागवार गुजरे, लेकिन मेरे लिए बड़ा मुश्किल होता इमाम अली के कलाम को सेंसर लगाना। मैं अपने आप को इस पोजीशन में महसूस नहीं कर सकता कि अली के गुलामों का गुलाम और इमाम अली के कलाम में ये फैसला करूं कि ये सुनाओ मानने वालों को या न सुनाओ। ये इमाम अली को खुद सोचना चाहिए था। नऊज़ु बिल्लाह, जब बाजार कूफा में इमाम अली ने बगैर छिलके की मछली बेचने वाले दुकानदार को सजा दे के उठाया, कोड़े मारे, जो बगैर छिलके की मछली बेच रहा, तो यही तो कहा ना कि अय बनी इसराइल के मस्क शुदा और मरवान के लश्कर को बेचने वाले, लश्करे मरवान, अली के जमाने में तेरी ये हिम्मत? कोड़े मार के उठा दिए। और अहनब इब्ने फुराद कहते हैं, बल्कि हबाबा खातून कहती है, ये बहुत अहम खातून है हबाबा, पहले अली के जमाने में ईमान लाकर मौला से अपने ईमान का सर्टिफिकेट लिया, दूसरे अली के जमाने में यानी चौथे इमाम के जमाने में बहुत बूढ़ी थी, एजाज इमामत से जवान हुई, और तीसरे अली यानी आठवें इमाम के जमाने में वफात पाई। आठ इमामों का जमाना देखा, आठ की जियारत की, आठ से अपने ईमान की गवाही ली। और उसी में फिर एक छोटा सा जुमला जो मैं कल भी पढ़ना चाह रहा था, वक्त नहीं रहा, आज भी पढ़ना चाह रहा हूं, लेकिन देखिए आखिर तक मजलिस पहुंचते पहुंचते कौन सा मौजू बन जाता, कि आठ इमाम, पहले अली, बीच वाले अली, आखिरी अली, और हर इमाम से गवाही ली। किसी वजह से इतनी तफसील में मैं चला गया हूं, तो उसमें यह भी फरमाती है, जब मैं इमाम हुसैन की जियारत के लिए गई और उनसे अपने ईमान की गवाही ली, कैसे गवाही? जैसे हमारे यहां तरीका होता है, लोग शहादत नामे पे हमसे और आपसे गवाही लेते हैं ना कि भाई दस्तखत कर दीजिए। इन्होंने हर इमाम से गवाही ली, तो जब इमाम हुसैन से गवाही ली तो खुद कहती है ना, मैं थक गई, इतनी देर मुझे खड़ा रहना पड़ा, क्योंकि हज का जमाना था, आका हुसैन मदीने की मस्जिद रसूल में बैठे थे, वही मस्जिद नबवी, और 1000 फिकही मसलों का जवाब
मेरे सामने आका हुसैन ने दिया, इन्हें जल्दी आके बढ़े वो सर्टिफिकेट जो है उस पर गवाही ले, तो ये बाकायदा गिन रही है और तो शायद कोई गिनती करे भी नहीं, आएगा अपना मसाला पूछेगा चले जाएगा, गिन रही है 1000 मसाले इमाम ने मेरे सामने उस मस्जिद में हज के बताए। यहां 2 मसाले मेंबर से बता दीजिए, एक तहलका मच जाता। शबे चेलुब आपने मसाइले फिक्र के बारे में पढ़ दिया, मसाला भी नहीं पढ़ा, खाली अहमियत। और जिस हुसैन का चेलुम है हबाबा ये कहती है इतनी अहम खातून, तो ये जुमला इनका, कौन सा जुमला? मरवान का लश्कर मौला कह रहे बगैर छिलके की मछली बेचने वाले से। मौला के साहबी खड़े हुए, मौला इस जुमले का मतलब क्या है? ये मछली बेच रहा और आपने कहा बनी इसराइल के मस्क शुदा और मरवान के लश्कर को बेचने वाले, तो कहा कि ये कैसी कौम थी जो अपनी दाढ़ियों को शेव करते थे, मूछों को बढ़ाते थे, अल्लाह का अजाब आया ये इस मछली की शक्ल में तब्दील हो गए। तो ये जो रिवायत है इतनी अहम खातून ने हम तक पहुंचाई। यहां तो जो रिवायत हमारे मिजाज के खिलाफ हो फौरन हम एक जुमला जड़ देंगे, जईफ होगी। भाई एक साइंस है कि कौन सी हदीस जईफ है, कौन सी मोतबर, उसूल है, तरीका है, उससे अंदाजा होता है। ये तो कोई मेयार नहीं कि हम दाढ़ी शेव करते तो अब जो दाढ़ी की हदीस आएगी वो जईफ होगी, हमारे घर की औरत बेपर्दा घूमती है तो अब जो हिजाब की हदीस आएगी वो जईफ होगी, क्या हम रसूल है कि जो हम अमल करें वही शरीयत है, जो छोड़ दे वो शरीयत के बाहर है, क्या हम इमामे मासूम है? लेकिन ये तरीका लोगों ने बना लिया जो अपने मिजाज के खिलाफ हो, क्योंकि मुझे तो ज्यादातर वैसी ही हदीसें पढ़ने का मौका मिलता है जो मजमे के मिजाज के खिलाफ, और जो मिजाज के मुताबिक हो वो कोई हदीस पढ़ दे, कोई पलट के भी नहीं पूछेगा कि इतनी खिलाफ अकल हदीस को पढ़ा जा रहा है ये मोतबर है कि नहीं। मसलन बहुत सेंसिटिव इशू है, मैं और कोई मिसाल नहीं देना चाहता, छोटी सी बात, एक 2 लाइनों के दुआ, कहा कि अगर कोई ये दुआ पढ़ेगा तो चाहे उसके गुनाह आसमान के सितारों के बराबर हो, या सहरा की रेत के जर्रों के बराबर हो, या पुला कबीले के बकरियों की भाल की तादाद के बराबर हो, या समंदर के पानी के कतरों के बराबर हो, ये 2 लाइन की दुआ पढ़ो सारे गुनाह माफ। अब अगर कोई पूछ ले कहां से पढ़ा, रावी कौन है, ये कैसे हो सकता है कि हम कत्ल करें, हम गइबत करें, हम हराम काम अंजाम दें, हम नमाजें कजा करें, बस 2 लाइन की दुआ पढ़ लो और सहरा की रेत के बराबर गुनाह माफ? नहीं, वहां कोई नहीं पूछेगा। हदीस अपने आप को सूट कर रही, 24 घंटे हम गुनाह करते हैं, कितना एक इत्मीनान ये हदीस दिला रही, वहां कोई नहीं पूछता कि ये मोतबर है कि कमजोर, वहां कोई नहीं पूछता ये किस किताब में लिखी है। तो अब ये जो एक मिजाज बन गया उसके एतबार से मैंने हबाबा खातून का तारुफ कराया, वरना आज की मजलिस के मौजू में गुंजाइश ही नहीं थी कि हबाबा खातून के तारुफ में हम जाते, लेकिन सिर्फ इसलिए कि जुमला बड़ा सा, दाढ़ी शेव करने वाले को इमाम अली ने मरवान का लश्कर करार दिया, जिस मरवान का नाम जबान पे आते ही लानत जहन में घूम जाती है, मौला ने कही उसका लश्कर कहां से पढ़ दी, कौन रावी है, पता नहीं सही है कि मोतबर हाँ बाबा। तो बात यह हो रही है कि अब्दुल मलिक इब्ने मरवान, उसी मरवान का बेटा, कूफे पे कब्जा किया और कब्जा करने वालों का तरीका होता कि अपने से पहले वाले हाकिम को कत्ल कराते हैं तब इनका कब्जा पूरा होता। तो अब अब्दुल मलिक से पहले वाला हाकिम था मुअस्सब इब्ने जुबैर, वो जो मशहूर अब्दुल्ला इब्ने जुबैर हैं जिन्होंने करबला के वाकये से फायदा उठाकर अपना इख्तदार कायम किया, उनके भाई कूफे के गवर्नर कत्ल किए गए। अब्दुल मलिक ने रिकैप्चर किया कूफा, मदीना, मक्का जो उसके हाथ से निकल गया था, और जैसे ही तख्त पे बैठा और उसके सामने मुअस्सब इब्ने जुबैर का सर आया तो शहर कूफा का एक बूढ़ा आदमी भी मजमे में बैठा और वो कहता है अल्लाहु अकबर। अब्दुल मलिक ने कहा कि यकीनन अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा,
ये जुमला कहने का क्या मौका। दो बार तारीख में ये फिक्र आपको मिलेगा। एक बार मुख्तार ने मिनहाल से पूछा था, जब मिनहाल मदीने से यानी हज करके कूफे आए थे और वहां मदीने में चौथे इमाम ने कहा मिनहाल सिर्फ इतना बता दो हरमुला पकड़ा गया कि नहीं पकड़ा गया, और किसी के बारे में सवाल नहीं किया असगर। और जैसे ही मिनहाल आए अभी अपने घर भी नहीं गए कि पता चला कि मुख्तार हरमुला को सजा देने जा रहे हैं। चौथे इमाम ने क्या और जुमला कहा था, जब मिनहाल ने कहा मौला अभी तो हरमुला नहीं पकड़ा गया, चौथे इमाम ने हाथ उठाए कता अल्लाह यदै व रिजलै व अहरकहु फिन्नार दुनिया कबल नार अल आखिरा। ऐ खुदा हरमुला का हाथ और पांव कटे और वो जहन्नम की आग से पहले दुनिया की आग में जले। और मिनहाल हज करके आए अभी घर नहीं गए, सामान हाथ में है घर जा रहे हैं कि सारा मजमा दौड़ के कुनासा जा रहा है, कूफे का एक बड़ा मैदान गए, देखा मुख्तार ऑर्डर दे रहे हैं कि हाथ काटा जाए हरमुला का आग में जलाया जाए का अल्लाह अकबर। मुख्तार ने पलट के देखा मिनहाल अल्लाह तो है ही बड़ा, ये जुमला कहने का मौका क्या। कहा कि इतने जल्द मेरे इमाम की दुआ मेरी आंखों के सामने आई, बहुत मशहूर रिवायत। और एक अब्दुल मलिक का ये जुमला क्या है, बूढ़े आदमी यकीनन अल्लाह बहुत बड़ा है मगर इस वक्त ये जुमला कहने की क्या जरूरत है। कहा कि ये जुमला मैंने ये है सयालमुल लजीन जालमु अय्या मुनकलबिन यनकलबू। कहा क्या है अब्दुल मलिक, मैं इसी दारुल अमारा में था, यही गवर्नर हाउस, और यही तख्त जिस पे तू बैठा है इब्ने ज़ियाद बैठा था, और रसूल के बेटे हुसैन का कटा हुआ सर उसके सामने आया। चंद साल गुजरे, चार साल पांच साल, यही दारुल अमारा है, यही तख्त है, मुख्तार इस तख्त पे बैठे थे और इब्ने ज़ियाद का कटा हुआ सर इसी तरह से सामने लाके रखा था। और है अब्दुल मलिक, यही दारुल अमारा है और यही तख्त है और मैं मजमे में हूं, जब ये मौसम इब्ने सुबैर तख्त पे बैठे और मुख्तार का कटा वसर लाके सामने रखा गया। और आए अब्दुल मलिक, वही दारुल अमारा है और वही तख्त है और आज मैं तुझे यहां बैठा देख रहा हूं, इस मौसम इब्ने सुबैर का कटा वसर तेरे सामने लाके रखा गया। मरवान इब्ने हकम जैसे जालिम का बेटा घबरा के खड़ा हो गया। ला अराक अल्लाह खामिसा, अल्लाह तुझे पांचवा सर यहां पे ना दिखाए। घबरा के गवर्नर हाउस से निकला और सिपाहियों से कहा कि इसको डिमोलिश करो, तोड़ो, नामो निशान मिटा दो, बुनियादे तक खोद डालो। वह आज भी इसी हालत में वो गवर्नर हाउस मस्जिद कूफा के पीछे मौला अली के घर के सामने सयालमु लजीना सलमु अय्या मनकलबिन यनकलबू। हुसैन का सराया इब्ने ज़ियाद के सामने तो इब्ने ज़ियाद का सर कटा, मुख्तार का सराया मौसब के सामने तो मौसब का सर कटा, मगर जो कल की मजलिस से उसको इससे एक मिनट के लिए मिलाइए और फिर मैं वापस करवाला जाता हूं। यह हर जालिम के लिए ऐलान है, खाली सर काटने वाले जालिमों के लिए नहीं है। वालिदैन पे जुल्म करने वाले एक दिन वो भी वालिदैन बने और एक दिन उनकी औलाद भी उनके साथ यही करेगी। मोमिन का हक अदा न करने वाला आज ये ताकत है उसका हक खा गया, एक दिन ये कमजोर होगा, फिर इसके साथ भी यही सुलूक किया जाएगा। करबला भी एक सूरह शोरा की आयत भी और करबला भी एक पैगाम है कि जालिम कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, जुल्म चलता नहीं है, इसी दुनिया में सजा मिलती है। अब मैं हर साल अरबईन के मौके पर जो जुमला कहता हूं फिर उसे दोहरा दूं, अगर क्या हर साल कहता हूं लेकिन यहां तो अरबईन में पहली दफा पढ़ रहा हूं और दो दिन यहां मौसम बड़ा अच्छा था, आज इतनी ज्यादा गर्मी है कि आखिरी दफा ही पढ़ रहा हूं। तो खुलासा वो ये है कि सद्दाम 50,000 जायरीन आते थे करबला की जियारत को 78 में, हजार साल पुरानी बात नहीं कर रहा हूं, 40 साल भी नहीं, 30 साल पहले की बात। जालिम ने टैंक लगा दिए
खबरदार कोई कर्बला की ज्यारत नहीं कर सकता। अब हम अपनी कौम का भी एक मिजाज साथ में बता दूं, महाराज कराम ने फौरन फतवा दिया कि जितने लोग घरों से निकल के जियारत के लिए चल चुके हैं, तो आपको पता है ना कि इराक में तो सारे इराक से जायरीन पैदल आते हैं। आशूरे के फौरन बाद दूर दराज के इलाके से लोग चलना शुरू होते हैं, और पहली सफर के बाद तो समझिए आधा इराक घरों से निकल आया, पैदल चल रहे हैं, और ये सारा सफर तय करके आ रहे हैं और फतवा आ गया वापस चले जाओ। अब हमारे यहां तो पहली बार किसी किस्म का भी फतवा आ जाए, मोमिन तो कहते ही उसे हैं जो नायब इमाम के हर फतवे पे नुकता चीनी और एतराज करे, और अपने आप को बहुत पढ़ा लिखा जरूर जाहिर करे कि अरे दुनिया तो चांद पे पहुंच गई, हमारे मुश्ताहे तो अभी तक कुएं के मेंढक बने हुए, और खास तौर पे चांद के हवाले से तो जुमला जरूर कहा जाए। चांद के हवाले से सबसे पहला इख्तलाफ और डिस्प्यूट कब हुआ था? खुद रसूलुल्लाह के जमाने, यसअलूना कानि शहरे हराम क़िताल फीह कुल क़िताल फीह कबीरुन, फिर एक आयत के बाद वल फितना तो अकबरों में नल कत्ल, ये आयत आई इसीलिए थी कि चांद के हवाले से पहला इख्तलाफ रसूलुल्लाह की जिंदगी में हुआ, जिसकी बिना पर गलत फहमी में लोग ये समझ के कि चांद हो गया है ईद मना बैठे, और फिर एक बड़ा, लेकिन अब ये इतनी सारी बातें खास तौर पे आज की मजलिस में जो तीन दिनों की आखिरी मजलिस है, बीच की मजलिस होती तो हम सोचते हैं कि चलो ठीक है ये बात पूरी करो, आज का मौजू कल आ जाएगा, कोई कल तो है नहीं, तो मैं इसको छोड़ देता हूं, लेकिन कह रहा हूं कि हमारे यहां पढ़े लिखे होने की निशानी यह है कि मर्जे के फतवे पे किसी ना किसी तरह एतराज जरूर करो, वरना कैसे पता चलेगा कि तुम पढ़े लिखे हो। लेकिन फतवा आया, इराक के साहिबान ने ईमान ने आंखें बंद करके सर झुका के फतवे को माना, करबला की सरहद से वापस हुए। देखिए टैंक कोई मसला है मोमिनों के लिए? कल की सारी मजलिस याद कीजिएगा, कितनी मर्तबा हमारे यहां पाकिस्तान के अंदर आर्मी ने रेड लाइन ड्रॉ की और मातमी जुलूस उसी को तोड़ता हुआ आगे बढ़ा, चलाओ गोली चलाना चलाओ, मौला के नाम पे तो मरने को तैयार। और खाली हमारी बात नहीं है, यानी पाकिस्तान के लिए, दुनिया भर के मोमिनों का ये तरीका। अभी आप देख रहे हैं यूट्यूब में वीडियो पे वीडियो भरी हुई है कि किस तरह से नाम नियाद खलीफा अबू बकर बगदादी तैयारी करा रहा है कि इस साल जो जियारत पर आएंगे उनको किस तरह उनका कत्लेआम करना, बाकायदा उनके ट्रेनिंग कैंप इस वक्त दिखाए जा रहे हैं जो उन्होंने इस अरबईन के जाहिरीन पर करबला और करबला के रास्ते में अटैक करने के एतबार से बनाए थे। लेकिन एक जाहिर कम तो नहीं हुआ, बड़े तो हैं इस साल के जाहिरीन, तो मैं ये कह रहा हूं कि मरने के लिए मिल्लत इराक भी तैयार है, मगर मर्जे का फतवा आ गया बस हुक्म इमाम। अब्बास से कहा तलवार नहीं चलाना है, तलवार नहीं चला, कहा तलवार लेके भी नहीं जाना। अब्बास खाली नैजा लेके गए थे पानी भरने के लिए, तलवार लेके भी नहीं गए, इताअत इसी को गए थे। चुनाचे 79 लोगों ने एतराज भी किया, देखिए करबला की जियारत से रोक दिया, इस तरह तो ये जियारत ही खत्म हो जाएगी। उस वक्त के 50,000 आज के 2 करोड़ बने हमारे मराजे के इस विजन की वजह से भी, मगर मसला ये है कि वो सद्दाम है कहां, वो सद्दाम है कहां, सयालमुल लजीना सयालमु। अब आप कहते ना कि भाई इब्ने ज़ियाद बहुत पुरानी बात है, या इब्ने ज़ियाद को तो इतना आप नहीं कहते पुरानी बात, मोसब इब्ने जुबैर को कहते, अब्दुल मलिक इब्ने मरवान को कहते, हाँ पहले यही हुआ करता था, जालिमों को सजा मिलती थी, आजकल का जमाना कुछ और। आंखें खोले तो आज भी सब कुछ आपकी आंखों के सामने। हाँ एक बात मैं यहां कह दू, ये अरबईन का मैसेज है, एक बात यहां पे जरूर कह दू, तारीख जियारत में, तारीख जियारत में पहला ताकतवर हुक्मरान जिसने करबला की जियारत से लोगों को ताकत के जरिए रोकना चाहा वो मुतवक्किल का नाम आता, अगरचे
हर हुक्मरान ने करबला की जियारत से लोगों को रोका। हारून रशीद ने तो वो बेरी का दरख्त ही कटवा दिया था, जो आज भी बाबू सिदरा है, और वो सिदरा रोड जहां बेरी का दरख्त था कि जायरीन नहीं आए, लेकिन बाकायदा फौज लगाकर जियारत से रोकना यह मुतवक्किल था। मुतवक्किल के हालात में जुमला पढ़ी और यही जुमला फिर सद्दाम ने दोहराया। बहुत अहम पैगाम है जो मैं अपने टूटे फूटे अल्फाज में देने की कोशिश कर रहा हूं। मुतवक्किल यजीद के हालात पढ़ता और इतना दुश्मन है। मौला ने खुतबा दिया है अपने जमाने में, जिसमें 100 साल बाद आने वाले बनू अब्बास का तस्किरा किया। वो तो जो कयामत तक के हालात जानने वाला मौला है, 100 साल बाद और उनके एक एक हुक्मरान का जिक्र किया, हर एक की एक खासियत बताई है जो उसमें थी। फरमाया वह आशीरोहुम अकफुरोहुम, और उनका दसवां जो होगा ना वो उनमें सबसे बड़ा काफिर होगा। एक लफ्ज है काफिर, एक लफ्ज है अकफुर, सुपरलेटिव डिग्री सबसे बड़ा काफिर। हम और आप तो जरा किसी से इख्तिलाफ को हमने कहा हम तो मानते नहीं ये काफिर है। मौला अगर किसी को कह दें कि काफिर ही नहीं अकफुर है, ये दसवां कौन? मुतवक्किल, जिसे मौला कहें वो मुतवक्किल। इतना दुश्मन अहले बैत था, बहुत ज्यादा इसको दिलचस्पी थी यजीद के हालात से, और अक्सर यजीद के हालात पढ़ के एक जुमला कहता था। अब फर्क देखिए, अब फर्क देखिए, मोमिन को ये जुमला कहने का हुक्म इमामत ने दिया और मोमिन कहता, लेकिन बस कहता ही है आगे कुछ नहीं। मुतवक्किल को ये जुमला किसी ने कहने का हुक्म नहीं दिया, उसकी अकल ने बताया और उसने ये जुमला कहा, और कहा नहीं आगे बढ़ के इस पे अमल करके दिखाया। वो यजीद के हालात पढ़ता जाता है और खुशी से झूमता जाता। अब मैं बास जुमले ऐसे कह रहा हूं कहीं तो ही अहले बैत के जुमरे में ना आ जा कि यजीद तूने कारनामा किया, तूने आले मोहम्मद को सही तरीके से दबाया, तूने औलाद फातिमा का सही तरीके से खात्मा किया, क्या कहना तेरे। वो सारे कसीदे जो अबरार साहब सलाम पढ़ते हैं या मरसिया, उसकी उल्टी चीजें वो पढ़ता है यजीद के बारे में, मगर फिर एक जुमला उसकी जबान पे आता है, ये कॉमन सेंस है। फया लेतनी कुंतो माक व अकूदा माक, ऐ यजीद काश मैं तेरे जमाने में होता और तेरी फौज में शामिल होकर हुसैन का खात्मा करता। जब यजीद से इतनी मोहब्बत कर रहा है तो साथ में ये जुमला भी कह रहा, लेकिन ये जुमला कह के घर में नहीं बैठा, कहा कि अच्छा मैं नहीं हूं यजीद के जमाने में, आज हूं तो मैं यजीद की खिदमत कैसे कर सकता हूं। ये मुतवक्किल सोच रहा है, मोमिन के पास वक्त नहीं है सोचने का। बल्कि अगर कोई आपको सोचने का रास्ता दिखाए तो उसके बारे में कई कुफर के फतवे हमारे यहां तैयार हैं। अब ये मुतवक्किल कह रहा मैं नहीं हूं यजीद के जमाने में, अगर होता तो क्या करता, वही करो। यजीद ने हुसैन के जिस्म का खात्मा किया, मैं हुसैन की कब्र का खात्मा करूंगा। और यहां से फिर वो सारा जो आप मुतवक्किल के हालात पढ़ते हैं, जिसे दोहराने का न वक्त है न जरूरत, और यही सद्दाम के बारे में है। जब इख्तदार में आया तो कहा कि करबला की जियारत के लिए सबसे बड़ी प्लानिंग मुतवक्किल ने की, उसको देखो उसने किस तरह किया, और अक्सर उसको याद करके कहता था फयाल तनी कुन तमाक, ऐ यजीद मुतवक्किल काश मैं तुम्हारे साथ होता, जो तुमने किया है वो मैं करता, और खाली कहा नहीं फिर करके दिखाया। अब अगर इस मजमे में कराची के कुछ मोमिनीन हो जिन्हें अब तक कराची याद हो, कुछ अरसे के बाद तो लोग ये भी कहते हुए शर्माते हैं कि हम पाकिस्तान से आए, बड़ी खिजालत महसूस करते हैं कि हम कराची वाले। तो अगर याद हो तो एक छोटा सा वाकया कराची का आपको याद दहानी के लिए बता दूं। कराची में बहुत ही शानदार एक इमाम बारगाह है, बाबुल इल्म, बहुत पुरानी जगह है, लेकिन जब इसके अंदर वो शबी है रोजाए अब्बासी अलमदार बन रही थी, उस वक्त ज्यारत इतना आसान नहीं था, और ये शबी बनाई गई, ये कराची का पहला इमाम बारगाह, यहां पे किसी रोजे की शबी बनी, बाद में तो फिर अब मुख्तलिफ रोजों की शबी मुख्तलिफ इमाम बारगाहों में बनी, और लाहौर में भी है फिर, और खैरपुर में तो खैर बहुत पुराना कराची में।
तो ये वो जमाना था जब इराक ईरान जंग उरूज पर थी और पाकिस्तान के साहिबान ईमान की अक्सरियत हजरत इमाम खुमैनी के साथ दिलो जान से थी। तो सद्दाम के डेलीगेशन बहुत आते थे, हर थोड़े दिनों के बाद सद्दाम का कोई डेलीगेशन खड़ा हुआ बेवकूफ बनाने और ईमान खरीदने के लिए। खैर अच्छा, मैंने बाबुल इल्म में कितने 25 साल तो हर इतवार को दर्स दिया है ना, तो बहुत अच्छी तरह से मैं उससे, उसकी इंतजामिया से, उसके माहौल से, उसकी तामीर से वाकिफ हूं। तो अब एक मरतबा ऐसा हुआ कि सद्दाम के वो मिनिस्टर वजीर औकाफ समझिए, जिसके पोर्टफोलियो में शामिल है कि करबला, नजफ, इराक के सारे रोजे, ये उसकी मिनिस्ट्री में आते हैं, उसका काम ये भी है, वो आया वजीर मजहबी उमूर औकाफ। बाबुल इल्म में किसी साहब को ये सूझी, वैसे वहां की इंतजामिया बहुत ही नजरियाती और दीनदार और अच्छी, किसी साहब को ये सूझी कि हम ये रोजा बना रहे हैं और फंड्स की परेशानी हो रही, पाकिस्तान में उस वक्त था भी जियाउलहक का सख्त तरीन जमाना, अगर किसी तरह इराक के इस मिनिस्टर को हम ले आए और उसे ये दिखाएं तो कितना खुश होगा, हमारी मदद भी करेगा और हुकूमती पैमाने पर भी हमें एक सपोर्ट मिल जाएगी। एक फितरी बात है, अब मैं कराची वाला हूं, कनाडा में गया, एक सड़क पे नजर आया कराची रोड, खुद ब खुद उस सड़क से मोहब्बत हो गई। अरे भाई क्या ये सड़क आपको दे रही है, क्या ये ले रही है, कौन सा आपको कोई प्लॉट यहां मिल गया कि आपको इससे मोहब्बत है, बस एक उंस मानूसियत। मेलबर्न में हमारे यहां कराची रोड, लाहौर रोड, आगरा रोड, लखनऊ रोड, मीरठ रोड, खुद ब खुद दिल खींचता है उसकी जान। ऐसा भी नहीं है कि वहां कोई पाकिस्तानी खानों के रेस्टोरेंट हो या कोई देसी दुकान है, प्योर गोरों का इलाका, जो पसंद भी नहीं रखते कि हम जैसा काला उस सड़क के ऊपर कदम रखे, लेकिन खाली बोर्ड देखकर तो कहा कि ये तो रोजों का इंचार्ज वजीर है, ये तो खुश होगा कि ये चीज दुनिया में फैल रही है, तो कहा कि इसको लाओ और देखो सरप्राइज विजिट कराएं, बता ही नहीं कहां लेके जा रहे, तो ज्यादा खुशी होती। अचानक उसको ले गया। अब ये रोजा हजरत अब्बास का रोजा जो शबी है बाबुल इल्म, हर शबे जुमा जाके देखिए क्या रौनकें होती है। ये जब बन रहा था उस वक्त की तामीर, मैं बता रहा हूं, मैं गवाह हूं, खैर मैं उस वक्त नहीं था, लेकिन ये जुमेरात को लाया गया, इतवार को मेरा वहां दर्स होता था, 20 साल चला है, 25 साल। तो अब ये लोग इंतजामिया के लोग बताते हैं कि उसको लाया गया, गाड़ी से उतार के रोजे के सामने खड़ा किया गया, उसने निगाह डाली, एकदम रोजा उसकी आंखों के सामने, गुस्से की वजह से उसके चेहरे का रंग इतना सुर्ख कि बस ये लगे कि खाल में से खून टपकने वाला। अब इराकी वैसे भी वो बहुत ही गोरा चट्टा और उसके बाद ये, और गुस्से के आलम में एक्स टेम्पो उसकी जबान पे एक जुमला आ गया जो शायद वैसे नहीं कहता। क्या कह रहा? हम इराक में जो असली रोजे हैं उनका नामो निशान मिटाने की फिक्र में लगे हैं और आप ये शबी बना बना के दुनिया में इसकी हिफाजत कर रहे हैं, इसके पोर्टफोलियो में ये जिसका काम है रोजों की हिफाजत, वो कह रहा है कि जो असली रोजे हैं हम दिनों रात इनका नामो निशान मिटाने की फिक्र में हैं। जब मिनिस्टर की यह हालत, तो ये सद्दाम का वो अकली फैसला जो उससे पहले मुतवक्किल ने किया, कि जब यजीद को याद करके सद्दाम ने कहा कि काश मैं उसके साथ होता तो सोचा कि आज मैं यजीद की क्या खिदमत कर सकता हूं, शियों का कत्लेआम करो, उलमा का नामो निशान मिटाओ, रोजों को जिस तरह से हो सके मुनहदिम करो। एक लफ्ज मैं गलत कह गया लेकिन आपने तवज्जो नहीं दी, मैंने कहा जब सद्दाम की अकल ये कह रही है, इमाम फरमाते दुश्मनान अहले बैत के पास अकल नहीं होती, मक्कारी होती है, फरेब होता है, शैतानत होती है, तिलका नुकरा लैसा बेअकल, ये अकल नहीं है नुकरा। खैर ये तो मैंने सिर्फ जुमले को करेक्ट किया, वरना यह समझाने का वक्त नहीं। अब मेरा असल मसला सद्दाम नहीं, गर्चे सद्दाम का एक और तारीखी जुमला मेरी आज की मजलिस का मौजू है, यहीं पे पढ़ दूं अगरचे इसकी वजाहत थोड़ी देर के बाद होने वाली। देखिए मजमा तो सारा का सारा अपने हिसाब से आया कि यहां 11 बजे मौलाना मेंबर पे बैठते हैं, वो कहां गए? बड़ी माजरत के साथ मुझसे माफी मांगने वाले हमारे बरादर रजा मियां कि जी वो बहुत माजरत और ये कि आज वक्त पे बिठाएंगे, मजमा तो अपने हिसाब से आया, अब देखिए 11 बजे लग रहा है मजमा। तो खुलासा ये है
ये मैंने इसलिए कहा कि जो 11 बजे आए उनके हिसाब से अभी मजलिस को ज्यादा देर नहीं हुई। हाँ, जो बेचारे एक घंटे से बैठे हैं वो कहेंगे अभी मौलाना की मजलिस शुरू भी नहीं हुई है, तो एक घंटे से हम क्या कर रहे हैं यहां बैठ के सवाब ले रहे हैं, सवाब। अब सुनिए मुख्तसर सी एक बात कि सद्दाम का ये जुमला असल मेरा मौजू बनने वाला, लेकिन इससे पहले वाली बात अभी मुझे मुकम्मल करना। और वह जुमला यह है, ये बहुत मशहूर जुमला, अरबईन को सबसे ज्यादा ये जुमला याद करने का वक्त, जब सद्दाम से कहा गया शहीद बाकरे सदर की गिरफ्तारी के वक्त कि साथ में उनकी बहन सैयदा आमिना बिनतुल हुदा भी गिरफ्तार हुई, तो ठीक है बाकरे सदर को जितने टॉर्चर के साथ शहीद करना है शहीद करो, और क्या टॉर्चर किया है हमारे इस मर्जी आली कदर, खाली शहादत नहीं उससे पहले का टॉर्चर, मिंबर पे बयान करते हुए भी शर्म आती, मगर उसने कहा कि नहीं बहन को भी मैं शहीद करूंगा। साथियों ने कहा कि देखो अब ये आज से तकरीबन 30 साल पहले की बात है, 81, उस वक्त तक दुनिया में जरा कुछ ह्यूमन राइट्स वगैरह का एक सिलसिला था, 9/11 के बाद तो दुनिया बिल्कुल बदल गई, नए नए कानून आ गए, पेट्रियोटिक एक्ट आ गया, उससे पहले था एक सिलसिला, कहा कि भाई हमारे दोस्त भी हमारा सपोर्ट नहीं कर पाएंगे औरत की फांसी, तो उसका जुमला आपको याद है, वो भी एक्सटेम्पो था, तुम चाहते हो मैं वही गलती करूं जो यजीद ने की है कि भाई को शहीद करके बहन को जिंदा छोड़ा, तो बहन ने नामे यजीद को दाखिले दुश्नाम कर दिया, आज उसी बहन का जिहाद बयान करना। इसलिए मैंने कहा कि ये तो असल हमारा मौजू है, लेकिन अब सद्दाम की बात मुकम्मल हो, मोमिन से बात हो तो फिर ये जुमले की वजह, सद्दाम भी मुतवक्किल की तरह तड़प के कहता काश मैं इनके साथ होता, मगर ये काश कह के नहीं रुक जाता है, आगे सोचता है कि नहीं था तो आज मैं किस तरह से उनके मिशन को बढ़ाऊं। हम तो वो हैं जिन्हें मासूमीन ने हुक्म दिया है कि जब करबला को याद करो खाली याद ना करो, हमेशा कहो फया लैतनी कुंतो माकुम फाफूजा माकुम। मुतवक्किल को ये हुक्म किसी ने दिया नहीं था, सद्दाम को ये हुक्म किसी ने दिया नहीं था कि यजीद को याद करके ये कहना, हमें तो ये हुक्म इमाम ने दिया करबला को याद करो और कहो काश मैं हुसैन के साथ होता तो हुसैनी जिहाद में हिस्सा लेता। सद्दाम और मुतवक्किल ने खुद से ये जुमला कहा और फिर खुद से सोचा कि जुमला कहने का क्या फायदा, कुछ अमल करके भी दिखाओ, हमसे तो जुमला कहलवाया गया और फिर भी हम आगे नहीं बढ़ रहे, कह तो देते हैं क्योंकि इमाम का हुक्म है, जियारत का हिस्सा है, लेकिन आगे सोचे कि जब ये कह दिया काश आका मैं आपके साथ होता, तो अब सोचो कि आज हुसैन के मिशन को किस तरह आगे बढ़ाना, कितने मोमिन सोचते। सिर्फ एक बात कही जा सकती होगी कि मौलाना आज के हालात बड़े खतरनाक हैं, याद रखिए करबला के वक्त इससे भी ज्यादा खतरनाक हालात, भाई लोगों के इमिग्रेशन केस बिगड़ जाएंगे, लोगों को अपने वतन वापस भिजवा दिया जाए, लोगों के जॉब छूट जाएंगे, पीछे बहुत सारी एजेंसीज मॉनिटर करने लगेंगी, बहुत सारे खतरे हैं ना, तो क्या उस वक्त 61 हिजरी में ऐसा नहीं था, क्या यजीद और यजीद का बाप मुआविया मलून उनका निजाम जो करबला में आए एक एक मोमिन जान हथेली पे रख के आए और जान दी उसने, और उनको याद करके हम कहते हैं फया लैतनी कुंतो माकुम, और फिर करबला के जिहाद के हवाले से एक अहम पैगाम ये बना कि मोमिन कितना ही कमजोर क्यों ना हो कभी कमजोर नहीं होता, कितना ही बेवसीला क्यों ना हो कभी बगैर वसीले के नहीं होता। यजीद तक ने सोचा अब्बास मेरे लिए खतरा है, अब्बास को जिंदा नहीं रहने देना, अकबर मेरे लिए खतरा है, अकबर को जिंदा नहीं रहने देना, हुसैन मेरे लिए खतरा है, इनको जिंदा नहीं रहने देना, अरे ये ज़ैनब और कुलसूम, ये लैला और फरवा, घर में बैठने वाली बूढ़ी औरतें जिन्हें कुछ पता भी नहीं होगा जमाने में क्या हो रहा, ये मेरे लिए क्या खतरा। हमारी औरत तो फिर भी आजकल बहुत ही होशियार समझदार हालात को जानने वाली अवेयर घर से निकलने वाली, ज़ैनब और कुलसूम की जिंदगी देखिए, मौला का घर जो कूफे में, कूफा एक ऐसा शहर है जिसमें अहले किताब यहूदी और ईसाई भी बहुत रहते थे, मौला के पड़ोस में एक यहूदी रहता 2 साल रहा,
कहता है 2 साल मैं इस घर के पड़ोस में रहा 24 घंटे का साथ, और मुझे ऐसा लगा जैसे अली के घर में औरत नाम की कोई चीज ही नहीं। कुछ और मोमिनीन को भी गर्मी लग रही है कि इंतजामिया ने आज ये क्या इंतजाम किया है मजालिस का। खैर, खुलासा यह है कि मैं तो सभी को एक ही लपेट में ले लेता हूं, तो मेरा अपना तो मसला नहीं था, लेकिन मैं लोगों की परेशानी देख रहा हूं इसलिए जुमला कहना पड़ा। खुलासा यह कि अब 1 घंटे की मजलिस हो रही, क्या आपको यह पता चला कि यहां कोई औरत नहीं? मुसलसल आप रनिंग कॉमेंट्री सुन रहे हैं, मैं मिंबर पे सुन रहा हूं औरतों की बातें और उनके जुमले। 2 साल मौला के पड़ोस में रहा, 2 साल 24 घंटे, ऐसा लगा इस घर में औरत नाम की कोई चीज ही नहीं है। अली की 12 बेटियां हैं, 16 बेटियां हैं, 12 बीवियां। अब 12 की 12 तो उस वक्त नहीं थी, शहजादी का इंतकाल हो गया, 10 तो हैं, जिस घर में 26 तो ये औरतें हैं और फिर इनकी औलाद में जो बेटियां। 2 साल सुबह शाम दिन और रात रहने वाला, न कभी झलक देखी ना कभी आवाज सुनी। अच्छा, अब हमारी औरत की यह जिम्मेदारी तो नहीं है, इतना सख्त पर्दा हमारी औरत पे नहीं है, लेकिन इतना तो है कम से कम मजलिस को डिस्टर्ब ना करें। चले खैर, वो भी माने ना माने, उनकी मर्जी है। वो बात यह हो रही कि यजीद ने सोचा ये औरतें जो कभी दिन की रोशनी में भी घर से बाहर नहीं निकलती, वारिसों के साथ भी नहीं जाती, ये कितनी कमजोर होंगी जब इनको हम बाजारों और दरबारों में ले जाएंगे, तो ये तो मंजर देखकर ही मर जाएंगी। इतनी शरीफ, इतने काबिल एहतराम, इस तरह घर में बैठने वाली, इतनी इज्जत और आबरू से जिंदगी गुजारने वाली, बाजुओं में रस्सी बांध के इनको अगर हम बाजारों में लाएं, दरबारों में लाएं, ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। यजीद ने कितना कमजोर इनको समझा, लेकिन ये हिंदा के खानदान से ताल्लुक रखने वाली नहीं है, ये अली और फातिमा की बेटियां हैं कि जब इसी बाजार और दरबार में गई तो इसी यजीद के बाजार और दरबार को यजीद के खिलाफ कयामत तक के लिए ऐसा जिहाद का मैदान बना दिया कि शाम में जैनब के हक में आवाज बुलंद हो रही। अक्सर लोग कहते हैं कि मौलाना जो आप लोग औरत का कंसेप्ट देते हैं, तो ये तो औरत आज की दुनिया में नहीं चल सकेगी। हम क्या कंसेप्ट देते हैं? यही तो देते हैं, हिजाब करो, बगैर जरूरत के किसी मिक्स गैदरिंग में इन्वॉल्व होने की कोई जरूरत नहीं। भाई कॉलेज में पढ़ना, यूनिवर्सिटी में पढ़ना, जहां मजबूरी, मजलिस में कोई मजबूरी नहीं। भाई यही तो कहते कहते ये औरत तो बहुत दब्बू बन के रह जाएगी। ज़ैनब कुबरा ने जिंदगी में कभी किसी नामहरम से बात नहीं, लेकिन जब वक्त पड़ा इस्लाम को तो पहली तकरीर जो बाजार कूफा में की। आप हजरात ने उलमा से सुना होगा, मैं तो खुद अपनी कहानी सुना रहा हूं, और ये मेरी कहानी हर खतीब की कहानी, ऐसे खतीब जो मजमे में जादू कर देते, उनके इशारों पे मजमा हरकत करता। जैसे मसलन कराची में हजरत अल्लामा रशीद तुराबी आलाल्लाह मुकाम, पहली तकरीर जो इनमें से जिसने भी की है उससे पूछिए, मैंने तो अपनी तालिब इल्मी के जमाने से इन खुतबा से इस्तेफादा किया, हर एक से पूछा और हर एक ने कहा कि पहली तकरीर हम मुकम्मल नहीं कर पाए थे, 15 मिनट के 10 मिनट की थी, 10 घंटे से ज्यादा रट्टा लगा के याद किया, लेकिन मजमे का डर होता है। शुरू किया मिंबर पे जाके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 5 मिनट के बाद सब भूल के मिंबर से उतर के चुपके से निकल लिए। ये बड़े बड़े खतीब जो अपने उरूज पर जाकर जादूगर कहला, इन्ना मिन सहरे इन्ना मिन शेर सहरा, रसूल ने शेर के लिए कहा, यह खिताबत के लिए भी, कि शेर और शायरी एक जादू होता है। पहली तकरीर आसान बात नहीं होती। ज़ैनब कुबरा का पहला खिताब है किसी नामहरम के सामने, पहली तकरीर, और वो भी इतने मसाइब के बाद है। बड़े बड़े खतीब हजरात जिस दिन उनका जवान बेटा मर जाता है, उस दिन की जो मजलिस पढ़ने जाते हैं, सुनने वालों को अंदाजा हो जाता है आज इस घर पे कोई सदमा आया। ये ज़ैनब की पहली तकरीर है, 18 लाशों के दरमियान से होके ज़ैनब आई, और कायनात का मोहतरम तरीन घराना, कायनात का शरीफ तरीन घराना, कायनात का सबसे काबिल एहतराम घराना। मौला सज्जाद का जुमला दोहरा रहा हूं, मुझमें हिम्मत नहीं, इस तरह से लाया जा रहा जैसे मुल्क हबशा और देलम के कैदी गिरफ्तार करके लाए जाते हैं। लेकिन अल्लाह रे ज़ैनब की खिताबत,
زینب کا انداز مولا کے خطبے نے اگر اثر کیا تو سمجھ میں آتا ہے. مولا ایک اقتدار والے حکمران کے طور پہ ممبر پہ گئے. میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ مولا یہ خطبہ نہیں دے سکتے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ زینب قیدی بن کے گئی ہیں, 18 لاشیں دیکھ کے گئی ہیں, پہلی بار نامحرموں کے مجمع میں گئی ہیں, ہاتھ بندھے ہوئے ہیں گردن سے, اور اس میں خطبہ دے رہی ہیں. سارے کوفے کے مجمع پہ ایک سناٹا چھایا ہوا, سارا دربار یزید زینب کے خطبے سے ہل رہا. اور خالی زینب نہیں, ام کلثوم کے بھی خطبات, خالی ام کلثوم کے نہیں, فاطمہ کبریٰ کا بھی یہ خطبہ ہمارے پاس, جسے یزید نے سب سے کمزور سمجھا تھا, وہی کربلا کے جہاد کا سب سے طاقتور حصہ بنا. اور آج اربعین اسی چیز کا نام ہے. جہاں جہاں میں اربعین کی مجلس پڑھتا ہوں وہاں ایک جملہ کہتا ہوں, کل بھی ایک آدھ جگہ میں کہوں گا, لیکن چھوٹا سا جملہ سن لیجیے. اور اب مصائب کی منزل آ گئی, دل بہت کچھ چاہ رہا تھا لیکن اب مجھ سے یہاں کے اس گرمی کے ماحول میں پڑھا بھی نہیں جا رہا, اور ویسے بھی آج بہت مجلسیں تھی, لیکن مختصر سی ایک بات. عاشورہ اور اربعین دونوں کے فرق کو یاد رکھیے گا. اسی لیے زیارت عاشورہ کو مومن کی نشانی نہیں بنایا گیا, اگرچہ وہ ہے, مگر زیارت اربعین کو تو معصوم نے مومن کی نشانی قرار دیا. ایک میدان ہے, ایک کربلا. 11 محرم کو بھی اہل حرم وہاں تھے اور اربعین کو بھی اہل حرم وہاں تھے. کتنا فرق. 11 کو جو سواریاں تھیں, نہ محملیں ہیں نہ ہماری ہاں, پردے تو چھوڑیں, محمل ہماری ہی نہیں. اربعین کو جب یہ سواریاں آئی ہیں, محملیں بھی ہیں, اماریاں بھی ہیں, اور بڑی شان کے ساتھ ان کا حجاب بچانے والے پردے بھی لٹک رہے ہیں. 11 محرم کو بھی یزید کی فوج اس قافلے کے ساتھ, آج اربعین کو بھی یزید کی فوج اس قافلے کے ساتھ. کتنا فرق ہے. 11 کو یہ فوج اس لیے ہے کہ اعلان کرتی چلے, دنیا والوں تماشا دیکھو, حاضر ہی سبایا بناتے رسول اللہ, یہ رسول کی بیٹیاں ہیں جنہیں ہم قیدی بنا کے لے جا رہے ہیں. اور آج سخت ترین حکم ہے یزید کا, اے سپاہیوں اتنا فاصلہ رکھ کے چلنا کہ کسی بی بی کی جھلک بھی تجھے نظر نہ آئے, اور سارے راستے کہتے جانا کہ ہٹ جاؤ راستے سے, رسول کا قابل احترام گھرانہ آ رہا ہے, علی اور فاطمہ کی قابل احترام بیٹی آ رہی ہیں. وہی لشکر یزید 11 کو تھا, حاضر ہی سبایا بناتے رسول اللہ, آگے تماشا دیکھو, نعوذ باللہ, یہ رسول کی بیٹیاں ہیں جو قیدی ہیں. اور آج ہے کہ ہٹ جاؤ راستے سے, یہ قابل احترام آیا تطہیر کی طہارت لیے ہوئے گھرانہ آ رہا. عاشورہ جن اہل بیت کی مظلومیت کا اعلان ہے, اربعین ان اہل بیت کی فتح و نصرت کا اعلان. چنانچہ بڑی شان کے ساتھ یہ قافلہ کربلا آیا. زینب نے آ کے ماجائے کو پیغام دیا کہ جو تو نے ذمہ داری زینب کو اثر عاشور دی تھی, تیری بہن نے وہ ذمہ داری پوری کر دی. اب زینب کو جانا ہے اپنے بزرگوں کے پاس. ذرا سوچا کر, یہ بھی ایک مسئلہ, بھئی خاندان کا کوئی بڑا ہو اور اس خاندان پہ کوئی مصیبت آ جائے, خاندان میں ہر ایک رو سکتا ہے, پریشان ہو سکتا ہے, جو بڑا ہے نا اس پہ بڑی ذمہ داری آتی, کلیجہ اس کا بھی ٹکڑے ہو رہا, غم کا پہاڑ اس پہ بھی آ کے گرا. لیکن وہ یہی سوچتا ہے کہ میں ذرا پریشان ہوا تو جتنے میرے نیچے والے, ان کی خاطر اس بڑے کو کتنے صبر کا مظاہرہ کرنا پڑتا. لیکن اس کا بھی تو دل چاہتا ہے کسی کے سامنے جا کے روؤں, اس کا بھی تو دل چاہتا ہے کسی کے سامنے جا کے اپنی فریاد کروں. زینب اگر اس پورے جہاد میں کہیں پر بھی ذرا کمزور نظر آتی تو سکینہ کو کون سنبھالتا, فاطمہ کبریٰ کو کون تسلی دیتا, یہ رباب و فروہ و لیلہ جنہوں نے بیٹوں کے لاشیں دیکھے ہیں ان کو کون دلاسا دیتا. ان سب کی خاطر زینب نے کتنے حوصلے کا مظاہرہ کیا. لیکن اب زینب کے بھی تو دل چاہ رہا ہے نا, میں بھی تو کسی کے سامنے روؤں, میں بھی تو کسی کے سامنے فریاد کروں نا, میں بھی تو کسی کو اپنی دکھ بھری داستان سناؤں نا. تو وہ ایک ہی جگہ تو ہے جہاں زینب کا نانا بھی ہے, جہاں زینب کی ماں فاطمہ بھی ہے, جہاں زینب کا سہارا ام البنین بھی ہے, جہاں زینب کے خاندان کی بزرگ خواتین بھی ہیں. 3 دن کربلا میں ماتم کیا, سجاد اب مجھے مدینہ لے جا, اور یہ قافلہ یثرب کی جانب چلا, یہ قافلہ مدینہ کی جانب چلا.
मदीने जा रही हैं, अपना घर है, बड़ी से बड़ी परेशानी में हरेक को सुकून अपने वतन में ही मिलता है। लेकिन जैसे ही मदीने की दीवारें नजर आईं, आज पहली बार उम्मे कुलसूम ने आगे बढ़ के फरियाद की, मदीना तो जद देना ला तकबलीना, नाना के मदीना हमें कबूल न कर, अब हम इस काबिल न रहे कि तेरे अंदर आ सकें। सुहाग उजड़ गए, बच्चे मारे गए, खानदान के बड़े शहीद हो गए, और एक बार जैनब को जलाल आ गया। अल्लाह आपको मदीने ले जाए, वहां की जियारत को जाइएगा जहां पे जैनब को जलाल आया। सज्जाद बेटा, यहां तक तो मैं आ गई हूं, अब मैं मदीने जाने के काबिल नहीं रही हूं, मैं मदीने नहीं जाऊंगी, यहीं पे ऊंट बिठाए जाएं, यहीं पे खेमे लगाए जाएं, सारी जिंदगी जैनब शहर के बाहर इन्हीं खेमों में रहेगी। सज्जाद इमाम है ना, हुक्म दे सकते, मगर जैनब को हुक्म दे। सज्जाद को भी पता है कि इमामत के लिए भी ये मुमकिन नहीं है। हाँ, एक तरीका, मैं रुतबे में बड़ा हूं, उम्र में छोटा हूं, रिश्ते में छोटा हूं, खानदान के बुजुर्ग अगर आ जाएं, उम्मुल बनीन अगर आकर कहें कि जैनब बेटी चल, जैनब सबको मना कर सकती है, उम्मुल बनीन को तो मना नहीं कर सकती ना। सज्जाद ने बशीर को बुलाया और कहा, महल्ला बनी हाशिम में जाकर फकत इतना ऐलान कर दे कि हुसैन का काफिला आ गया, और देख लोग तेरी बात पे कैसे यकीन करें। ये आलम लेके जा, जब ये आलम लेके महल्ला बनी हाशिम में जाएगा, लोगों को यकीन आएगा। बशीर आलम लेके महल्ला बनी हाशिम में आया, अरे बनी हाशिम वालों, हुसैनी काफिला करबला से पलट के आ गया है। वो कहता है कि बाकी बातें तो मैं बाद में करता, ऐसा लगा कोई मेरे घुटने पकड़ के हिला रहा। मैंने झुक के देखा, एक छोटा बच्चा खड़ा और कह रहा है कि ये बता दे मेरे बाबा का आलम तेरे हाथ में कैसे आ गया, मेरा बाबा कहाँ है कि आलम तेरे हाथ में आ गया। मैं समझ गया ये अब्बास का यतीम है जो मेरे हाथ में आलम अब्बास देख के ये सवाल कर रहा। मैंने कहा कि साहबजादे जरा काफिले में चलो, तुम्हें पता चल जाएगा। और ये बातें हो रही थी कि करीब के घर का दरवाजा खुला, एक बहुत छोटी बच्ची पूरे हिजाब इस्लामी के साथ दरवाजे पे खड़ी हुई, मेरा ऐलान सुना, घर की जानिब रुख करके कहा, चचा मोहम्मद हनफिया मेरा बाबा आ गया, मुझे ले चलिए मिलाने के लिए, मेरे बाबा का काफिला आ गया। मैं समझ गया ये सुगरा है जो अपने बाबा का इंतजार कर रही थी। थोड़ी देर बाद महल्ला बनी हाशिम से एक अजीब काफिला चला, आगे आगे खानदान के बुजुर्ग मोहम्मद हनफिया हैं, हसन हुसैन के तीसरे भाई, और पीछे पीछे खानदान की बुजुर्ग खवातीन हैं, वो उम्मे सलमा, वो उम्मे हानी मेरे मौला की बहन, ये उम्मुल बनीन, ये सारा घराना चला। जैसे ही मदीने के बाहर खेमों के करीब पहुंचा, मोहम्मद हनफिया ने फरियाद की, अरे मेरा भाई मारा गया, हुसैन मारा गया। लोगों ने कहा, आपने कैसे कहा? कहा देखते नहीं सारे आलम काले नजर आ रहे हैं, ये सारे परचम, ये सारी महमिले, ये सारी अमारियां सियाह पर्दे, मेरा भाई मारा गया। जैसे ही खेमों के दरमियान पहुंचे, पूछा मेरी बहन जैनब का खेमा कहाँ है? लोगों ने कहा, वो है जैनब का खेमा मोहम्मद अनफिया, जैनब से 2 साल छोटे हैं, एक बार खेमे में दाखिल हुए, वो जैनब का खेमा नहीं था, वहां कोई बहुत ही ज़ईफ बूढ़ी औरत बैठी थी। घबरा के मोहम्मद अनफिया ने निगाहें नीचे की, उल्टे हुए बाहर निकलने लगे, आए ज़ईफा माफ कर दीजिए, मैं तो अपनी बहन जैनब का खेमा समझ के आया था। और ज़ईफा की फरियाद, आए मोहम्मद अनफिया, ये कौन सा दिन आ गया कि आज भाई बहन को नहीं पहचान रहा है? अना ज़ईनब, अना ज़ईनब, अना ज़ईनब, मैं ही तो ज़ईनब हूँ। और एक बार काफिले की सारी खवातीन बाहर निकली, क्यों? खानदान की बुजुर्ग और काबिल एहतराम बुजुर्ग खवातीन बाहर खड़ी हैं, सब बाहर निकली। अब किसी से उम्मे सलमा पूछ रही हैं, किसी से उम्मुल बनीन पूछ रही हैं, किसी से उम्मे हानी पूछ रही हैं, अरे हुआ क्या, ये भरा हुआ घर उजड़ा कैसे, अलग अलग। मगर जिसे सबसे ज्यादा सवाल करना चाहिए वो कोई सवाल नहीं कर रहा, सुगरा, वो ना अकबर के बारे में पूछे, ना हुसैन के बारे में पूछे, वो कोई सवाल नहीं कर रही, वो सिर्फ एक काम कर रही है। पहले रबाब के करीब गई, रबाब की गोद में झांक के कुछ ढूंढा,
वहां से आगे बढ़ी, कुलसूम के करीब गई, फरवा के करीब गई, जैनब के करीब आई, एक एक बीबी की गोद में झांक के देखती है, आगे बढ़ जाती। जैनब ने कहा, सुगरा बेटी ये क्या कर रही हो? कहा, ओपी अम्मा मुझे कुछ और नहीं पूछना, मुझे मालूम है मेरा सारा घराना मारा गया, मेरा भैया अकबर मारा गया, मेरा बाबा मारा गया, सिर्फ मेरा असगर भैया जिंदा होगा ना, मैं असगर को ढूंढ रही हूँ, उसे कलेजे से लगा के तसल्ली और तशफी दूं। हाय जैनब, कैसे बताएं सुगरा, तेरा असगर भी मारा गया, और खाली मारा नहीं गया, हर एक एक बार मारा गया, तेरा असगर तो दो मरतबा मारा गया है, एक बार हरमुला के तीर से, दूसरी बार शिमर के हाथ में असगर का लाशा, और दूसरे हाथ में खंजर, और असगर के सर को काट रहा। उम्मुल बनीन ने कहा, जैनब बेटी मदीने चल। उम्मे हानी ने कहा, जैनब बेटी मदीने चल। जो जैनब सज्जाद से कह रही थी, बेटा मैं कैसे जाऊं, अब कैसे खानदान के बुजुर्गों से कहें, साथ चली, साथ चली। जैसे ही महल्ला बनी हाशिम नजर आया, इन सब से कहा अम्मा उम्मुल बनीन, मैंने आपकी बात मान ली है, एक बात अब मेरी मानिए, मैं घर में बाद में जाऊंगी, पहले मुझे नाना के रोजे पे लेके जाइए, नाना के रोजे पे पर्दा कराइए, कोई मर्द यहाँ रहने पाए। रोजा रसूल खाली किया गया, जैनब कब्रे रसूल के करीब आई, एक मरतबा कहा, अस्सलामु अलैका या जद्दा, नाना आपकी बेटी सफर करके आई है, आपके सलाम को पहुंच रही है। मुसाफिर आता है तो खाली हाथ तो नहीं आता है ना, सौगात लाता, तोहफा लाता, नाना आपकी बेटी आपके लिए तोहफा लाई है। और ये कहे कि जैनब ने पहले तो एक लहू भरा हुआ कुर्ता निकाला, कब्रे रसूल पे ये कुर्ता फैला के बिछा दिया, और कहा, नाना आपकी बेटी आपके लिए सफर से पहला तोहफा तो ये लाई है। अरबाब मकातिल ने लिखा है, कब्रे रसूल से रसूल के चीख चीख के रोने की आवाज आने लगी, ये वो कुर्ता है जो हुसैन के बदन पे था। और फिर जैनब ने जुमला कहा, और मेरी मजलिस खत्म हो गई। जैनब ने कहा, नाना ये तो पहला तोहफा, दूसरा तोहफा तो आपको दिखा भी नहीं सकती हूँ, आपकी बेटी जैनब की कमर पर इतने कोड़े हैं, ये दूसरा तोहफा जैनब लेके आई है, आपकी उम्मत ने कूफे से शाम पूरा रास्ता मेरी कमर पे कोड़े मार के। अजरकुम अल्लाह, परवरदिगारा उम्मुल मसाइब शरीकतुल हुसैन अकीला बनी हाशिम ज़ैनब कुबरा के इन मसाइब का वास्ता, जो मोमिनीन और मोमिनात आज की मजलिस में है, इनको और इनके घरों को और घर वालों को और औलादों को और रोजी के जराए को हर मुसीबत और परेशानी से महफूज फरमा। लेकिन खुदा बंदा, हमें मरते दम तक कब्र में कयामत में जन्नत में हुसैन का आजादार और मातमी बना के दाखिल फरमा। दुनिया भर के साहिबान ईमान की हिफाजत फरमा। इस गिरिये का वास्ता इनकी सारी हाजतें पूरी फरमा। खुदा बंदा, इन मसाइब का वास्ता इंतकाम लेने के लिए हुसैन के वारिस इमाम जमाना के जुहूर में ताजील फरमा। मातम हुसैन।